हेलो गाइस, तो टेक बार चैनल फिर से और एक न्यू वीडियो में आप सभी का स्वागत है गाइस। आज हम बताएंगे कि अगर आपका व्हाट्सएप में नोटिफिकेशन प्रॉब्लम हो रहा है, कोई एसएमएस कर रहा है या जब भी कर रहा है तो आपका मोबाइल में नोटिफिकेशन नहीं जा रहा है या साउंड नहीं आ रहा है, ठीक है। तो उस प्रॉब्लम को हम सोल्यूशन करेंगे कि कैसे उस प्रॉब्लम से आप निकलेंगे और सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो इसके लिए पूरा वीडियो आपको लास्ट तक पूरा वॉच करना पड़ेगा। अगर चैनल पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर देना, वीडियो पसंद लाइक या कमेंट कर देना। तो चलो वीडियो को फटाफट स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको व्हाट्सएप ऐप को ओपन कर लेना है। जो भी आपके पास व्हाट्सएप है, व्हाट्सएप बिजनेस या व्हाट्सएप दोनों में ट्रिक ये काम करेगा, ठीक है। तो ओपन करने के बाद जस्ट आपको कुछ नहीं करना है, ऊपर साइड में 3 डॉट है, 3 डॉट के ऊपर क्लिक करना है। जैसे 3 डॉट के ऊपर क्लिक करके तो यहाँ पर देखो सेटिंग का ऑप्शन आएगा नीचे, तो जस्ट सेटिंग ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। सो गाइस, जैसे आप सेटिंग ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर दोगे तो थोड़ा सा नीचे यहाँ पर देखो एक नोटिफिकेशन करके एक ऑप्शन आएगा। जस्ट आपको नोटिफिकेशन ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। सो गाइस, जैसे आप नोटिफिकेशन ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर दोगे तो यहाँ पर देखो बहुत सारा ऑप्शन आ गया। तो यहाँ पर कुछ भी नहीं आपको करना है, जस्ट ऊपर देखो 3 डॉट है, इस 3 डॉट के ऊपर क्लिक करना है। सो गाइस, जैसे आप 3 डॉट के ऊपर क्लिक करोगे तो देखो यहाँ पर लिस्ट नोटिफिकेशन सेटिंग, तो इसके ऊपर क्लिक कर देना है। सो गाइस, यहाँ पर क्या बोला, लिस्ट ऑल नोटिफिकेशन सेटिंग इनडाउलेट कस्टम नोटिफिकेशन सेटिंग ऑन योर चैट्स, ठीक है। तो जस्ट आपको यहाँ पर लिस्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप लिस्ट के ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पर जो नोटिफिकेशन सेटिंग है लिस्ट हो गया, ठीक है। सो गाइस, अभी आपको क्या करना है, अभी आपको चल जाना है मोबाइल सेटिंग के ऊपर, ठीक है। तो चलो गाइस, हम मोबाइल सेटिंग ओपन करते हैं। सो गाइस, मोबाइल सेटिंग ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको सर्च करना है नोटिफिकेशन। सो गाइस, जैसे हम नोटिफिकेशन सर्च किया तो कोई स्टेप सेंटर पे आएगा। तो यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है, आपको यहाँ पर जस्ट नोटिफिकेशन के ऊपर मतलब जहाँ पर सारे एप्लीकेशन रहते हैं उस नोटिफिकेशन ऊपर क्लिक करना है। तो यहाँ पर देखो अदर्स पर करिए नोटिफिकेशन मैनेजर। तो गाइस, यहाँ पर नोटिफिकेशन मैनेजर है और यहाँ पर मैनेज ऑल, मतलब कि जितना भी मेरे पास मोबाइल में एप्लीकेशन है सारे के सारे आ गया। तो यहाँ पर आपको व्हाट्सएप को सिलेक्ट करना है, तो हम वहाँ पर व्हाट्सएप को सिलेक्ट कर लेंगे। नोटिफिकेशन स्टेटस या नोटिफिकेशन मैनेजर इस टाइप से रहेगा, ठीक है। तो वहाँ पर सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको व्हाट्सएप चूज़ करना है। तो हम ऐसे स्क्रॉल कर रहा हूँ, यहाँ पर व्हाट्सएप कहाँ पर है, व्हाट्सएप। तो यहाँ पर गाइस व्हाट्सएप कहाँ पर है, व्हाट्सएप, ये देखिए व्हाट्सएप बिजनेस, ठीक है। तो इसके ऊपर जस्ट हम क्लिक करेंगे। सो जैसे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखो बबल्स है, लॉक से, स्क्रीन है, बैनर है, बहुत सारे ऑप्शन है। अगर यहाँ पर अलाउ नोटिफिकेशन आपका पहले से ऑफ है तो जस्ट इसको ऑन करना है। ऑन करने के बाद देखो सेट साइलेंट अगर आप नहीं रखना चाहते हो, डिस्प्ले में साइलेंट मोड रखना चाहते हो साइलेंट कर सकते हो। अगर मतलब कोई आपको मैसेज करेगा, एसएमएस करेगा तो साउंड नहीं आएगा, साइलेंट आएगा। तो साउंड हम ऑफ नहीं करेंगे, साइलेंट नहीं करेंगे। तो जस्ट हम थोड़ा सा स्क्रॉल करके नीचे जाएंगे और यहाँ पर अगर कुछ भी यहाँ पर ऑफ रहेगा तो इसको ऑन कर देंगे सेटिंग में, ठीक है। तो यहाँ पर एडिशनल सेटिंग इन द ऐप, इसके ऊपर क्लिक करके देखते हैं। तो यहाँ पर नोटिफिकेशन मेरा ऑन हो गया, सभी नोटिफिकेशन यहाँ पर देखो आप ऑन है, ठीक है। आपको इस टाइप से ऑन कर देना। और यहाँ पर मैसेज नोटिफिकेशन, तो इसके ऊपर एक बार क्लिक कर लेते हैं, देखते क्या है। तो यहाँ पर प्राइवेट है और रिंगटोन है। अगर आपको नोटिफिकेशन अंदर अलग सा रिंगटोन सेट करना चाहते हो तो यहाँ पर रिंगटोन के ऊपर क्लिक करके यहाँ पर आप चूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर हम चूज़ करता हूँ, तो यहाँ पर इस टाइप से, ठीक है, जैसे यहाँ पर साउंड हो रहा है। तो यहाँ पर अगर क्लासिक थीम और भी बहुत सारे ऑप्शन है, आप चेंज कर सकते हो। यहाँ पर इस टाइप से बहुत सारे हैं, ठीक है, आप चेंज कर सकते हो। तो हम यहाँ पर कुछ नहीं करेंगे, यहाँ पर ऑटो के ऊपर क्लिक कर देंगे, ठीक है। और यहाँ पर मेरा जो काम है ख़त्म हो गया और आपका जो नोटिफिकेशन है इसके बाद और कुछ प्रॉब्लम नहीं करेगा और आपका काम हो गया, ठीक है। तो चलो इस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक थैंक्स, जय हिंद।